मैं यहाँ तैयारी कर रही हूँ। देखिए थोड़ा सा मखाने है, इसको भूनती हूँ और यहाँ चूड़ा भून रही हूँ। अभी इतना और भूंजेंगे, थोड़ा थोड़ा भून रही थी। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और वेलकम है आप सबका एक नए ब्लॉग में। तो ये दिन है शुक्रवार का और अभी समय हो रहा है शाम के 4 बज रहे हैं। 4 बजे से मैं अपना ब्लॉगिंग शुरू कर रही हूँ। तो अभी यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि मैं यहाँ खाने पीने की तैयारी में लगी हुई हूँ और ये 4 बजे से तो शुरू कर रही हूँ, लेकिन मैं 3 बजे से ही लगी हुई थी। तो बच्चे भी पढ़ने के लिए बैठ गए हैं तो थोड़ा टेंशन फ्री हो गए हैं। 3 बजे सर आते हैं और पढ़ने के लिए सभी बैठे हैं तो भी टेंशन फ्री है, सभी को बैठा दिए हैं। उसके बाद अपना काम में लगी हूँ। तो ये तैयारी किस चीज़ की चल रही है आप लोग तो उसे समझ ही गए होंगे। मैं आपको आगे भी बताऊंगी कि किस चीज़ की चल रही है तैयारी। डाल दे पूरा। तो अभी शाम के समय बारिश जो बहुत ही तेज़ आ गया है। ये देखिए अभी यहाँ सर पढ़ा रहे थे तो मैं खिड़की बंद करने के लिए आई थी। पूरा पानी अंदर आ रहा था और मैं इधर से खिड़की से मैं देख रही थी। पानी बहुत ही तेज़ अभी आया था, बहुत अभी अच्छा लग रहा था। बारिश आ गया, बहुत तेज बारिश आ गया। हाथ धोकर आती हूँ। तो सावन का महीना चल रहा है तो बारिश आना है सब तो अच्छा ही लगता है और अभी इसी चीज़ की तैयारी भी चल रही है। बहुत सारे लोग जाते हैं इस महीने में और मैं यहाँ लहसुन प्याज मेरे घर में बंद है और मैं पूरे 2 महीने बंद रखने वाली हूँ। तो इसके पहले मैं अपना किचन धो दी थी, मैं इसका वीडियो नहीं बनाई थी। किचन तो छोटा ही है तो मैं अपना झट से धो लेती हूँ और अभी उसी चीज़ की तैयारी चल रही है। तो बहुत सारे लोग जाते हैं, बहुत सारे धाम जाते हैं इधर उधर और देवघर जाते हैं। तो मेरे यहाँ अभी तैयारी इसी चीज़ की चल रही है। कहाँ जाते हैं वो मैं आपको आगे बताऊँगी। तो ये निकलना है सुबह में। तो मुझे बनाते बनाते पहले तो मैं बारिश का आनंद लेने के लिए आ गई। थोड़ा सा मैं भी भीग गई, स्नान वगैरह मैं भी कर ली सुकृति को देखकर। उसके बाद अपना चूड़ा भूंज ली थी, उसको मैं छोड़कर मैं आ गई थी यहाँ पर छत पर। तो अब ये देखिए फिर से नीचे आई हूँ। अभी मैं बंद करके चली गई थी इसी तरह। तो जैसा कि मैं आप लोगों को बता रही थी कि निकलना है सुबह में सभी को। तो यहाँ पर हस्बैंड जी तो दुकान में ही है, किराने की दुकान है तो काम बहुत ही हो जाता है, ये बात सभी को पता है। तो उनको तो टाइम बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ मेरा बेटा जाएगा तो मेरे भी बच्चे, आप लोग सोच रहे होंगे कि अभी कौन यहाँ है। तो मेरे बच्चे अलग अलग पढ़ते हैं, बेटी दोनों हैं जो एक बार पढ़ती है, उसके बाद मेरा बेटा पढ़ता है। पता है क्या? पता नहीं मुझे। तो यहाँ पर पूछ रही थी मैं खाने वाला सोडा इसमें पड़ता है या नहीं। तो मैं तो इसमें ऐड कर दी हूँ, लेकिन पता नहीं इसको नमकीन बना रहे हैं। इसका नमकीन बनाएंगे। चूड़ा में भूंज ली हूँ और थोड़ा सा मखाना भूंज ली हूँ और अभी मैं जा रही हूँ नमकीन बनाने। तो ये सारी चीज़ें ले जाना बाहर में ज़रूरी हो जाता है क्योंकि बाहर में क्या खाने को मिलेगा नहीं मिलेगा कुछ पता नहीं है। और 3 से 4 दिनों का सफ़र रहता है। तो देखिए बैठा हुआ है अभी, और 3 से 4 दिनों का सफ़र रहता है तो ये सूखी चीज़ें रहती है तो अपना रहता है कि हम कुछ भी खा पी के अपना पानी वगैरह पी लेते हैं। तो देखिए अभी इसमें मैं तेल दे दी हूँ, तेल गरम कर दी हूँ। मैदा इसमें ली हूँ, जमैन मंगरेला, नमक और थोड़ा सा आटा ली थी। और तेल नहीं दो तो फिर कड़ा हो जाएगा, फिर इसमें मुलायम नहीं होता है। नमकीन है जो एकदम कड़े कड़े बनते हैं, ऐसे अच्छा बनता है। तो अभी आटा गूँथ लिए हैं और अभी यहाँ छानेंगे। तो शर्ट भी चले गए हैं, बच्चे मेरे पढ़ के सभी लोग उठ गए हैं। 20 पेज वाला दे दो, कॉपी का 20 पेज निकाल के दे दो। कितना सुनती थी, पतला बेल भी है, दे दो ना दो। बाकी बच्चे का डिब्बा में डाल देना। हम बनाओ, वही बना रही थी। हाँ बना लो जल्दी से। पता है मैं आज ना स्कूल में बैठकर होमवर्क बना लिया, दो होमवर्क बनाना। तो उधर मैं बोल रही थी अपने बेटे को कि जो लेकर जाना है उतना रखो उस रूम में, उसको बोल भी रही थी और बेटी को पढ़ने के लिए भी बोल रही थी क्योंकि अगर घर से किसी को जाना रहता है तो बच्चे पढ़ते नहीं, वो इधर उधर में ही रह जाते हैं। तो सभी को ध्यान देना पड़ रहा है। उसको पढ़ने के लिए बोल रही हूँ, उसको रखने के लिए बोल रही हूँ। जितना चूड़ा रखना है रखो, मैं भी देख रही थी बार बार जितना लेकर जाना है रखो, वही पेज मांग रहा था। और सुकृति को भी चिल्ला रही हूँ कि संध्या बत्ती दे दो, शाम हो चुका है। तो यही काम करते करते सभी बच्चों को अपना काम भी दे रही थी, ध्यान दे रही थी क्योंकि मैं यहाँ से अगर हटूँगी तो मेरा ये काम भी नहीं होगा। और इसके करने के बाद मुझे दुकान भी निकलना है। इन्हीं लोग के जाने के लिए कुछ टी शर्ट, गमछा वगैरह जो भी बोलबम जो भी रंग होता है वैसा लेकर जाने के लिए। तो अभी मैं इसको बना रही थी और सुकृति को बोल रही हूँ अभी संध्या बत्ती देने के लिए। सभी को ध्यान भी दे रही हूँ। संध्या दो सुकृति दे रही है वो।
तो मैं चिल्ला ही रही थी सुकृति को संझा देने के लिए, तो उधर वो पूजा वाला बर्तन धो रही थी, मुझे नहीं पता था कि वो दे रही हूँ। देखिए कि मैं बिजी हूँ तो खुद ही वो संझा दे रही थी। और अभी ये नमकीन है जो मेरे बच्चों को अभी से ही खाने का इच्छा हो रहा है। ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसमें तेल में थोड़ा ज़्यादा दी थी आटे में, तो खास्ता ये बनेगा, बहुत अच्छा लगता है। और मैं यहाँ एक एक करके काट रही हूँ कि आटा थोड़ा सा ज़्यादा मुलायम हो गया है। ज़्यादा मैं कड़ा आटा रखती भी नहीं हूँ। मेरा ऐसा सोचना है कि नमकीन जो उससे कड़े बनते हैं, मैं आटा मुलायम रखती हूँ तो ठीक बनता है। हो गया। हाँ हो तो गया। थोड़ा सा रखूँ, मैदा तो है, हो ही गया होगा है ना, तो कड़ा हो जाता। पढ़ रही है लाडो? लाडो पढ़ रही थी? हाँ जल्दी बना लो लाडो। तो मैं बार बार लाडो को ही ध्यान दे रही थी, तो वो पढ़ने वाली नहीं है, उसका होमवर्क वगैरह इसी तरह रह जाएगा। वो जाने के बाद मैं आराम से उसको देखूंगी क्या लिखी है क्या नहीं बनाई है। और कल शनिवार है तो कल टेस्ट भी है। तो इधर सुकृति संझा बत्ती दे रही है और मैं बोल रही थी पंखा बंद करने के लिए। तो ये देखिए ये मेरा लगभग अब हो गया है और मैं रात हो गया है, मतलब शाम के 7 तो बज चुके हैं, अंधेरा हो ही गया है। और मैं बहुत ही भी जल्दी में हूँ, इसको छानने में कुछ इतना मतलब टाइम तो इतना लग गया, मुझे भी मार्केट भी निकलना है। तो मैं इसको छोड़ दी, बस सुकृति को बोली कि भर देना डिब्बे में और जो ले जाना है उसको प्लास्टिक में और पेपर में लपेट कर देना। यहाँ सफाई मेरी कर दी और मैं उसको बोली कि तुम रोटी बना कर रखना। और यहाँ मैं कुकर में आलू चढ़ा दी हूँ, क्योंकि सब्जी भी अभी घर पर नहीं है, लेकर मैं खुद ही आएंगे मैं उधर से आऊँगी तो बस मैं आलू की तुरंत सी सब्ज़ी बनाऊँगी बहुत ही शॉर्टकट में। तो यहाँ पर मैं सुकृति को एक काम देके गई थी, 2 काम, ये नमकीन को रख देने के लिए और आटा गूँथ कर रोटी बना देने के लिए। और मैं यहाँ पर मैं निकल गई मार्केट कहीं दूर नहीं जाना मुझे, बस अपने ही दुकान पर जाना है। ये देखिए आ गए हैं, ये बगल में ही मेरा दुकान है, किराने का शॉप है, तो उनको भी मैं बुला ली हूँ। तो ये अपना मतलब अपने पसंद से अपना देख रहे हैं इनको कैसा लेना है, गमछा वगैरह। तो बोल रहा हमरा देखे ना डिजाइन वाला है, अच्छा लग रहा है आपको नहीं बोला? लड्डू के ले लिया, गमछी लिया है। हाँ उसके लिए गमछी ले लीजिए। कने डिजाइन तो लेते ना करते हैं, कने बढ़िया में निकाल कने वो गमछी ले ली है राजीवा। दूसरा गमछी ना है इतना अच्छा लगा है। इना गमछी दे इना ना ये गमछी ना हाँ छोटा है, ये गमछी ना अच्छा लगा। चलो मम्मी मम्मी नहीं कर रही, छोड़ दीजिए। का परवा लेकिन बड़ी होगा नहीं ले रहा ना, एक लड्डू के लिए भी लीजिए, उसके लिए भी ले लीजिए, अच्छा लग रहा है ये वाला। तो यहाँ पर पसंद से सबका ले ली है और मैं इसी के लिए भी आई थी, क्योंकि अगर मैं घर पर लेके जाती तो कोई बोलता मुझे ये पसंद नहीं, कोई ये पसंद नहीं, तो इसीलिए मैं वहीं पर सभी को पसंद करा कर ले ली। और घर पर आकर देखिए सीधे मैं लग गई हूँ खाने में। तो सब्जी भी लेकर आई हूँ, ये देखिए सभी कुछ मैं लेकर आई हूँ। हरा मिर्चा मूली तो उस दिन नहीं मिला था, लेकिन आज मिल गया है, क्योंकि सुबह में मुझे लिट्टी ही बनाना है, छान कर बनाएंगे लेकर जाने के लिए। और ये सभी है, तभी इसको छोड़ देते हैं, क्योंकि अभी आलू की सब्ज़ी खाने के लिए आएँगे। मार्केट भी निकली थी सब्ज़ी लाने के लिए, तो काफ़ी लेट हो गया था, मुझे 9 बज गया था। और अभी यहाँ मैं अपने बेटे को बुला रही थी पैसा देने के लिए, क्योंकि सुबह में निकलेगा 4:30 बजे ही, तो मैं सुबह में भी काम रहेगा, मैं सोचे कि याद रहेगा नहीं रहेगा, उसको अभी दे देते हैं। और यहाँ देखिए तेल में ही मसाले को मैं दे दी हूँ, हल्दी मिर्च पाउडर धनिया पाउडर जो भी है, और यहाँ आलू को चूर कर और इस तरह से दे दी हूँ। इसमें बस भून कर इसको पानी में ऐड कर दी हूँ। और धनिया की पत्ती लेकर आई थी तो वो भी इसमें ऐड कर देते हैं। और ये सब्ज़ी गरम मसाला में पाउडर बना कर रखती हूँ, तो इसमें भी दे दी हूँ। और ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छा लगता है, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो खाना लगभग रेडी हो गया है। और इसके बाद मुझे मिर्च, तो मैं हरा मिर्चा लेकर ही आई थी, बोले थे लेकर आने के लिए। बाहर जाते हैं तो इनको मिर्च
भूंजा हुआ चाहिए, तो बोले थे मिर्च को भूंज देना। तो अभी देखिए खाना वगैरह बना ली हूँ तो मिर्च भूंज रही हूँ। इसके खांसी से पूरा घर परेशान है। इसकी खांसी से पूरा घर एकदम परेशान ही हो गया है। लाडो भी रूम में सो रही थी, आराम कर रही थी, तो भी उठ कर आ गई है। देखिए खांसते खांसते परेशान हो गई है। मैं भी मुंह ढककर भूंज रही हूँ। खाने में तो अच्छा ही लगता है। तो चलिए यहाँ पर खाना रेडी हो गया है और खाना निकाल देते हैं। सब्जी जो गरम गरम ही खाने में अच्छा लगता है। सब्जी है, रोटी और मिर्च, आम का अचार, ये मूली, खाना रेडी है। और खाना वगैरह हो गया है तो मैं खाना इधर उनको दे दी हूँ, अपना खाते रहेंगे। मेरे बच्चे सभी लोग खा पी लिए हैं। उसके बाद में बर्तन वगैरह साफ़ कर ली और ये देखिए कपड़े रख दिए सुबह में पहन कर जाने के लिए। अब मेरा बेटा अपना दूसरा टी शर्ट लेकर आया था, उसका ये नहीं। और इसमें और भी कपड़े वगैरह जो भी हैं मैं रख दी हूँ। पैकेट वाले सामान जो भी है लेके जाना है इनको, वो भी रख दी हूँ और रखेंगे सुबह में जो भी लेकर जाना है। और ये सब करने में मुझे बहुत ही लेट हो गया था। लगभग 11 से 12 बजे का टाइम है। तो 12 बजे देखिए मैं इसको बनाकर भी रखना मुझे ज़रूरी था, क्योंकि 2 बजे ही उठकर मुझे बनाना पड़ेगा ही, क्योंकि 4:30 बजे निकल जाएंगे घर से। तो पहले ये सब करके रखना पड़ता है। तो इसमें मूली, हरा मिर्च और धनिया की पत्तियाँ सभी को मैं काट वगैरह करके, और ये सत्तू है जिसको मिलाकर रख ली हूँ। और ये मिर्च को जलाकर दे देती हूँ, गोलकी है जो चूर कर दे देती हूँ, तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। प्याज और लहसुन का तो ज़रूरत ही नहीं है इसमें। तो ये सब करने बहुत ही रात हो गया है। अब सोने में मैं भी सोने जा रही हूँ, क्योंकि सुबह मुझे उठना है। तो जा रहे हैं कहाँ ये भी बता देती हूँ। तो मेरे हस्बैंड, बच्चे, फैमिली के लोग और भी लोग हैं, सभी लोग जा रहे हैं गुप्ता धाम। तो गुप्ता धाम जा रहे हैं सभी लोग हैं। तो चलिए अब वीडियो का एंड करते हैं यहीं पर। तो आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।